एक बात बताओ, मैंने ये बात किसी को बताई नहीं है। वहां पे एक माइक्रोवेव होता था, ठीक है। अब वो हुआ क्या, शातिर बना क्या किया, हम लोग ने उस पर टाइम सेट कर लिया। पहले इन लोगों ने उस पर कुछ उल्टा टाइम सेट किया था, हमें एक बार पता चल गया टाइम सही चल रहा है। वो टाइम हम देखने लग गए, तो हम इशारों में बात करते थे, ठीक है। अब तो मैं बाहर आ गई, अब क्या ही करी। तो पता होता था 4:30 बजे बैटरी चेंज होती है, इतना बजे ये बज रहा है, 8:30 हो रहा है, और बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम आने लग गया उस पर, ठीक है। एक बार गलती से किसी के मुंह पे निकल गया कि टिक रहा कितना टाइम हो रहा है, उन्होंने माइक्रोवेव बदल दिया। अब 3 दिन तो हम मुश्किल में रहे, हमने फिर सेट कर दिया, वो फिर सेट हो गया। तो ये लास्ट के आई थिंक 20-25 दिन हमें एग्जैक्ट टाइम पता होने लग गया।